एक मछली की खाल मांस उतारने के बाद जब उसकी हड्डियों को तेल में डालकर नमक, मिर्च और मसाले वगैरह लगाकर अच्छे से पकाया जाता है तो मछली की हड्डियां कुरकुरी हो जाती है। और इन कुरकुरी हड्डियों को खाने से दो फायदे होते हैं। पहला तो मछली के साथ उसकी हड्डियां भी काम में आ जाती है, जिससे 1% मछली वेस्ट नहीं होती। और दूसरा, मछली की हड्डी फ्राई करके खाने से कैल्शियम की कमी पूरी होती है। यानी मछली की हड्डियां खाकर आप अपनी हड्डियां मजबूत कर सकते हो। और खाते वक्त जो आवाज आएगी उसका तो मजा ही कुछ और है।